हाय गाइस, कैसे हैं आप सब दोस्तों। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फिलिप्स के न्यूली लॉन्च्ड पार्टी स्पीकर की वीडियो। मॉडल नंबर है फिलिप्स TAX2208। वैसे हमने इस मॉडल को 3700 में परचेस करा था। अगर आपको इसका डिटेल वीडियो देखना होगा आप हमारे मेन चैनल पर जाके देख सकते हैं। हमारे मेन चैनल का नाम है ईगेटेक। सबसे पहले हम आपको स्पीकर को डिटेल में दिखाते हैं। देखिए, स्पीकर का डिजाइन काफी बढ़िया हमें मिल जाता है, काफी कॉम्पैक्ट साइज का है। हैंडल भी हमें स्पीकर पर मिलता है। 8 इंच का हमें वूफर सामने की तरफ से मिलता है। 30 वॉट्स का दोस्तों स्पीकर का आउटपुट है। अगर मैं कनेक्टिविटी की बात करूँ तो इस पर हमें ब्लूटूथ, यूएसबी, ऑक्स ये सब की कनेक्टिविटी मिल जाती है। साथ में हम माइक को भी कनेक्ट कर सकते हैं। एंड स्पीकर पर टाइप सी चार्जिंग का सपोर्ट हमें मिलता है। स्पीकर पर 3000 mAh की बैटरी है एंड 7 आवर्स का प्ले ऑन टाइम मिल जाता है। स्पीकर 2.5 घंटे में फुल चार्ज हो जाएगा। चलिए अब मैं आपको ऑडियो क्वालिटी टेस्ट करा देता हूँ। प्लीज अपने हेडफोन्स का यूज करिए। बाकी ये शॉट अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा। Why you're always trying so hard to make me surrender?